दोस्तों, यह प्यास से सभी तोता मर रहे होते हैं। तभी यह बड़ा तोता सबको बचाने की सोच लेता है और एक बड़ा गड्ढा खोदता और एक बड़ा तालाब बना लेता है। फिर दूर नदी में जाकर एक बड़ा पानी का पाइप लगा देता है। फिर पाइप को लेकर आता है और तालाब को पानी से भरता है। फिर सभी तोता पानी को पीते हैं और अपनी अपनी जान बचा लेते हैं। फिर सभी तोता एक एक पेड़ लगाते हैं और उन्हें पानी डालते हैं। लेकिन बड़ा तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।